है सैमसंग की तरफ से। यहाँ पे इस बार बॉक्स दिया गया है पिंक कलर का। सामने की तरफ लिखा है सैमसंग गैलेक्सी J4 जो कि 16GB वेरिएंट है और नीचे लिखा है J4। करते हैं इसके बैक साइड में, जहाँ पे लिखे हैं इसके कुछ की हाईलाइट फीचर, जैसे कि इस फोन में आपको मिलता है HD सुपर एमोलेड डिस्प्ले जो कि है 5.5 इंचेस का, 13 मेगापिक्सल का रियर, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, फ्रंट LED फ्लैश भी इसमें दिया गया है। ये वेरिएंट है 2GB रैम 16GB स्टोरेज। यहाँ पे आपको मिलता है 3000 mAh का बैटरी, सैमसंग मॉल आपको यहाँ पे मिल जाता है और नीचे की तरफ लिखा है ड्यूओस और सिक्योर्ड बाय नॉक्स, मेक फॉर इंडिया। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने में मिल जाती हैं। चलिए कर लेते हैं बॉक्स को अनबॉक्स। तो ये ऑलरेडी बॉक्स मैंने ओपन किया हुआ है। चलिए देख लेते हैं कि बॉक्स में हमें क्या क्या कंटेंट देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले तो देखने को मिलता है ये फोन जो कि हमारे पास अवेलेबल है ब्लैक कलर में। रख लेते हैं इसको एक बार साइड में और चलते हैं बॉक्स कंटेंट की तरफ। तो ये है बॉक्स कंटेंट। सबसे पहले हमको देखने को मिलता है क्विक स्टार्ट गाइड, इसके बाद एक चार्जर जो कि है 5 वोल्ट और 1 एम्प की आउटपुट रेटिंग के साथ में, एक नॉर्मल माइक्रो USB डेटा केबल, एक बेसिक क्वालिटी वाले ईयरफोन्स और एक 3000 mAh की बैटरी भी हमको देखने को मिलती है। और ये इसलिए दिया गया है क्योंकि इस फोन में आपको मिलता है रिमूवेबल बैग। तो चलिए सबसे पहले करते हैं बैटरी को इंसर्ट। तो ये आप देख सकते हैं, ये है सैमसंग का गैलेक्सी J4। डिज़ाइन वैसा ही है टिपिकल सैमसंग जो कि हम काफ़ी टाइम से देखते हुए हैं। यहाँ पे आपको मिलता है 16:9 स्क्रीन रेशियो वाला डिस्प्ले। करते हैं बैक डिज़ाइन की बात, तो ये आपको थोड़ा सा नया नया लगेगा क्योंकि ये हमने देखा है अभी सैमसंग के J2 2018 में। यहाँ पे आपको एजेस मिल जाएंगे कर्व, तो ठीक ठाक सा डिज़ाइन हमको देखने को मिलता है। और फ्रंट साइड से तो वही सैमसंग का टिपिकल डिज़ाइन ही है। और अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो ये पूरा फ़ोन बना है एक पॉलीकार्बोनेट बॉडी से, मीन्स कहीं पे भी मेटल आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ठीक ठाक सा बिल्ड क्वालिटी हमको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो चलिए जल्दी से लेते हैं इस फोन का फिजिकल ओवरव्यू और फिर करते हैं इस फोन को ऑन। तो यहाँ पे सबसे ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल जाता है LED फ्लैश, इसके पास में दिया गया है स्पीकर और इसके साइड में आपको देखने को मिल जाएगा फ्रंट कैमरा जो कि है 5 मेगापिक्सल का। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है होम बटन जो कि फिजिकल की है। इसके साइड में आपको देखने को मिल जाएंगे कैप्चर टच बटन्स। करते हैं इसकी साइड की तरफ, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पावर की, इस तरफ दिया गया है वॉल्यूम अप डाउन की और नीचे की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा चार्जिंग पोर्ट जो कि है माइक्रो USB। उसके साइड में दिया गया है प्राइमरी माइक और उसके पास में आपको देखने को मिल जाता है 3.5 जैक। बैक साइड में आपको देखने को मिल जाता है रियर कैमरा, उसके नीचे दिया गया है LED फ्लैश, उसके नीचे है सैमसंग का ब्रांडिंग और साइड में आपको देखने को मिलेगा स्पीकर। तो इस पर स्पीकर को पीछे की साइड दे दिया गया है। तो यही है इस फोन का फिजिकल ओवरव्यू। चलिए कर लेते हैं इस फोन को ऑन और देखते हैं कि इसका परफॉर्मेंस हमें कैसा देखने को मिलता है। तो चलिए जब तक इस फोन का सेटअप कंप्लीट हो जाता है हम देख लेते हैं इस फोन के क्विक स्पेसिफिकेशंस। यह फोन आपको मिलता है Exynos के 7570 चिपसेट के साथ में जो कि एक क्वाड कोर CPU है। यह फोन आपको मिलता है 2GB रैम 16GB स्टोरेज और 3GB रैम 32GB स्टोरेज के साथ में। बात करें डिस्प्ले की, तो इस फोन में आपको देखने को मिलता है 5.5 इंचेस का एक HD सुपर एमोलेड डिस्प्ले जो कि आता है 16:9 स्क्रीन रेशियो के साथ। 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा दिया गया है और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। फ्रंट कैमरे में आपको LED फ्लैश भी देखने को मिल जाता है। 3000 mAh का बैटरी है। ये ड्यूल सिम फोन है, साथ में आप मेमोरी कार्ड लगा के इसकी मेमोरी को और एक्सटेंड भी कर सकते हैं। तो फोन हो चुका है ऑन और ये है सैमसंग गैलेक्सी J4 का होम स्क्रीन। आपको बता दें ये फोन काम कर रहा है सैमसंग एक्सपीरियंस UI पे जो कि काफ़ी अच्छा UI है और काफ़ी लाइट UI हमको देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको काफ़ी कम प्रीलोडेड एप्लीकेशन देखने को मिलती हैं। और सैमसंग की सबसे अच्छी बात जो कि इस फोन में आपको मिलती है और वो है इसका सुपर एमोलेड डिस्प्ले। तो डिस्प्ले का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, नो डाउट आपको बहुत अच्छा डिस्प्ले देखने को मिलेगा क्योंकि सुपर एमोलेड डिस्प्ले का परफॉर्मेंस हम ऑलरेडी देख चुके हैं। काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। कलर्स काफ़ी ब्राइट हैं, काफ़ी शार्प कलर हमको देखने को मिलते हैं। तो नो डाउट डिस्प्ले के मामले पर तो सैमसंग हमेशा नंबर 1 रहा है और ऐसा ही इस फोन में देखने को मिल रहा है। लेकिन ये डिस्प्ले आपको मिलता है 16:9 स्क्रीन रेशियो के साथ में। अगर 18:9 स्क्रीन रेशियो होता, क्योंकि अभी ट्रेंड में ही 18:9 है, लेकिन सैमसंग फिर भी 16:9 मींस पुराने ट्रेंड वाले डिस्प्ले दे रहा है। तो ये बात कुछ समझ में नहीं आती, लेकिन जो भी है इसका डिस्प्ले क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिल रहा है। चलते हैं इस फोन की सेटिंग में और देखते हैं इस फोन की और इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं एंड्रॉइड का वर्जन आपको देखने को मिलता है एंड्रॉइड का 8.0 मींस ऑरियो जो कि आपको आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिल रहा है। बात करें सैमसंग एक्सपीरियंस वर्जन की तो वो है 9.0 और अगर हम बात करते हैं एंड्रॉइड के सिक्योरिटी पैच की तो वो दिया गया है 1 अप्रैल 2018 का। इसके अलावा कुछ इन्फॉर्मेशन आप और भी देख सकते हैं जैसे कि नॉक्स वर्जन, सिक्योरिटी सॉफ्टवेयर वर्जन, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को और मिल जाती हैं। बात करें स्टोरेज की तो आपको बता दें ये फ़ोन हमारे पास अवेलेबल है 16GB स्टोरेज के साथ में, जिसमें से आपको अवेलेबल स्पेस मिलता है 10.2GB का, मीन्स ऑलमोस्ट 6GB ऑलरेडी यूज़ है। बात करें सिक्योरिटी की तो इस फोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर या फिर फेस अनलॉक का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको पुराने तरीके मतलब पैटर्न, पिन, पासवर्ड इन तरीकों से ही फ़ोन को लॉक करना होगा। चलिए अब बात करते हैं कैमरास की तो आपको बता दें इस फोन में आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल का रियर और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। तो चलिए लेते हैं कुछ पिक्चर्स और देखते हैं कि इसका कैमरा क्वालिटी कैसा है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ सैंपल पिक्चर्स जो कि हमने लिए हैं इसके रियर और फ्रंट कैमरे से। अच्छी खासी इमेजेस हमको देखने को मिलती हैं क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा। रियर कैमरे की पिक्चर्स में हमको कलर काफी शार्प और ब्राइट देखने को मिल रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं डिटेलिंग की तो वो